जो लोग बीमार हो जाते हैं, अब हम देखते हैं आमतौर पर बहुत सारे लोगों के गले खराब हैं और खांसी लगी हुई है, नज़ला भी हो रहा है, बहुत परेशान है कि मैं शदीद बीमार हो चुका हूँ या हो चुकी हूँ, खातून है या मर्द है, बच्चा है या बूढ़े हैं, कोई भी है। तो उनको जब ये बीमारी लाक हो जाए तो उसको उस इलाज से जो उसकी ट्रीटमेंट है, क्योर है, वो क्या करना चाहिए? हाँ, हम इस तरफ आ रहे हैं। बात यह है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अमार। हेल्थ केयर टॉक के साथ प्रोग्राम आज का डॉक्टर फरहत अब्बास के साथ। डॉक्टर फरहत अब्बास साहब का तारुफ मैं आपको करवाते चलूं। डॉक्टर फरहत अब्बास MBBS है, MPH PhD है, FCP WHO से की हुई है, DIA है, DPHFIRSH लंदन से की हुई है, कंसल्टेंट है, फैमिली फिजिशियंस हैं और इसके साथ माहिर अमराज मखसूसा बांझपन नफ्सियात इनकी देखभाल करते हैं। काफी अरसे से डॉक्टर के जो शोबा है उसमें खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। सरकारी हॉस्पिटल, रावलपिंडी हॉस्पिटल, जनरल हॉस्पिटल में भी 30 से 40 साल तक सर्विस की है। बावलपुर में भी ये सरकारी हॉस्पिटल विक्टोरिया में काम करते रहे हैं और इनका खासा वसी तजर्बा है और मुतअद्दिद किताबों के मुसन्निफ हैं। मेडिकल बुक्स भी लिखी हैं, दूसरे लिटरेचर की बुक्स भी इन्होंने लिखी हैं। आपको साथ साथ इंट्रोड्यूस करा हूँ, हमारा हेल्थ केयर टॉक है, अवेयरनेस के लिए है, पब्लिक अवेयरनेस के लिए, उन लोगों के लिए है जो डॉक्टर्स समटाइम अवेलेबल नहीं होते, घर पर मौजूद होते हैं। उन्हें हम आगाह करते हैं कि आप घर पर अगर आपको बुखार हो जाए, अगर इसी तरह का कोई छोटा मोटा प्रॉब्लम हो जाए तो आप क्या उसको एहतियाती तदाबीर अपना सकते हैं। ये डॉक्टर साहब हमें बताते हैं। ये जो आमतौर पर तो देसी टोटके आप सुनते हैं, वो देश के टोटके जो होते हैं अथेंटिक नहीं होते, लेकिन ये डॉक्टर क्योंकि अथेंटिक है, बहुत सारी डिग्री की हुई है, PhD की हुई है, बहुत ज्यादा तजर्बा है और डॉक्टर साहब हमें इस बारे में बताते हैं। आज के डॉक्टर साहब प्रोग्राम के बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मैं अमार साहब का शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने आज के इस मौजू को आप तक पहुँचाने के लिए ताउन किया। हम आज जो बातचीत करेंगे वो होगी खांसी के बारे में। आज जो हम बातचीत करेंगे वो ज़ुकाम के बारे में। आज जो हम बातचीत करेंगे गले की खराश के बारे में। आज जो हम बातचीत करेंगे मौसम के हवाले से। सर्दी में इंसान को खांसी भी हो जाती है, इंसान बच्चों को उन्हें भी हो जाती है, बुखार भी हो जाता है, ज़ुकाम भी हो जाता है, गले भी पकड़े जाते हैं, गले में खराशें भी हो जाती हैं और फिर बंदा परेशान होता है। तो आज हम इस मौजू पर बात करेंगे। सर्दियों की शुरुआत है। हम इस मौजू को इसलिए लेकर चले हैं कि हमारे बहन भाई, हमारे बच्चे, हमारे बुजुर्ग मौसम के आते हुए बहुत परेशान हो जाते हैं। तो एक तो इमाम अली अलैहिस्सलाम का कौल है कि जब मौसम बदल रहा हो तो उस वक्त मौसम की शुरुआत के मुताबिक अपना पहनावा दुरुस्त कर लें। मसलन शदीद सर्दी आ रही हो या सर्दी का मौसम आ रहा हो तो गर्म कपड़ों के साथ उसका इस्तकबाल करें और जब सर्दी ख़त्म हो रही हो, सर्दी के बाद गर्मी आ रही हो तो हल्के फुल्के उन कपड़ों के साथ इस्तकबाल करें जो उस मौसम की ज़रूरत हो। ये तो एक पहला देसी टोटका है। अगर आपने इस पर अमल किया तो ये सर्दी का मौसम, ये खांसी का मौसम, ये ज़ुकाम का मौसम आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, अल्लाह ताला का करम रहेगा। दूसरी बात यह है, हर वक्त डॉक्टर के हुजूर पेश होते रहना ये तिब्बी कमज़ोरी यानी जिस्मानी कमज़ोरी की अलामत है। आदमी ख़ुद को इतना कमज़ोर न समझे कि मैं तो हाई मुझे नज़ला ज़ुकाम खांसी शुरू होने वाला है, शुरू हुआ नहीं अभी होने वाला है तो मैं पहले जाऊं डॉक्टर के पास या हकीम के पास, एलोपैथिक हो या होम्योपैथिक हो या हिकमत का हो मुआलिज, या इसके अलावा और भी कई तरीक़ा कार हैं। कोई आकुपंक्चर है, कोई और तरीका है, कोई रेडिएशन है वगैरह वगैरह। तो आप इस मौसम में इन मुआलिजीन की तरफ जाने से पहले घर में बैठे हुए खुद को दुरुस्त क्यों नहीं कर लेते? कर सकते हैं हम। मसलन आप जब घर से निकलें तो कपड़ा लपेट कर जो आपके ज़ाहिरी आज़ा हैं वो
इतने कपड़ों में हों कि वो गर्म हो जाए। बहुत टाइट कपड़े पहनने से सर्दी खत्म नहीं होती, बल्कि वो बदन को लगती है। और कपड़े हवादार होने चाहिए ताकि उन कपड़ों से गुजर कर जो हवा आपके बदन को लगे वो गर्म हो जाए। या इसी तरह सर्दियों में भी यही करने के साथ साथ गर्मियों में भी ऐसा होता है कि कपड़े हवादार हों ताकि गर्म हवा लगने के बाद जब आपके बदन तक पहुंचे तो उसकी हिद्दत और शिद्दत में कमी हो गई हो। तो पहला असूल ये है कि अपने कपड़ों को हवादार रखें, निस्बतन खुला रखें। दूसरी बात यह है कि आप गले को ढांप के रखें। गले के जो मसल्स हैं ये बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। गले को जब आप ढांपते हैं तो आपके जो कान हैं वो भी निस्बतन ढांके जाते हैं। गले को जब आप ढांपते हैं तो आप अगर सर पर टोपी ले लें या मफरल ले लें या कोई आम चादर लपेट लें या दुपट्टा लपेट लें तो आपकी जो हमारी पाकिस्तानी शनाख्त है उसके साथ साथ एक काम ये होगा कि तिब्बी तौर पर भी आप बहुत सारे बीमारियों से महफूज रहेंगे। इसलिए महफूज रहेंगे कि आपका गला और आपका आधा बदन ऊपर वाला सर तक ये ढांप चुका होगा, सर्दी से खुद को बचा चुका होगा, तो बहरहाल सर्दी से आपको नुकसान नहीं होगा, हवा से भी नुकसान नहीं होगा। दूसरी बात यह है कि आपको खांसी हो गई, नज़ला हो गया, ज़ुकाम हो गया, ये आपका कसूर नहीं है, मौसम ही ऐसा है। फिर हमने पॉल्यूशन इतनी की हुई है, इतना सिगरेट, इतना धुआं गाड़ियों का, इतनी रेत उड़ाई हुई है, इतनी मिट्टी उड़ाई हुई है, तो वो जहर है, डस्ट भी होगी। आप चल फिर रहे हैं, सर्दी तो अपनी जगह, लेकिन डस्ट की वजह से वो ठंडक के साथ आपके नाक में चली गई, मुंह में चली गई, कान पर चली गई और बदन के किसी हिस्से पर जो जाहिर नजर आता है उसके लिए इरिटेंट यानी उसके लिए हिस्सासियत, एलर्जी का बायस बनती है। तो एक तो ये कोशिश करें कि जब आप बाहर निकलें किसी काम के जरिए तो आराम से कपड़ों को लपेट के ऐसी जगहों पर जाएं जहाँ दर्द कम हो, जहाँ मिट्टी कम, गर्द का वहाँ आना जाना कम हो। अगर हो भी तो आपके कपड़े चूंकि खुले होंगे, टाइट नहीं होंगे, तो मिट्टी अगर कपड़ों को लग जाए तो बराह रास्त बदन को टच नहीं होगी, तो खारिश नहीं होगी। जी डॉक्टर साहब, ये तो डॉक्टर साहब एहतियाती तदाबीर बता रहे हैं आप। ये हमने बाहर जाने का, उठने का, बैठने का और रहन सहन का एक तरीका बता दिया। अब हम घर में बैठे हुए हैं, नागहानी तौर पर अचानक आप बीमार हो जाते हैं, मौसम की खराबी की वजह से। कभी बारिश हो जाती है, कभी कोई जुकाम वाला बंदा आता है, उससे आप मिलते जुलते हैं तो उसके वायरस से आपको खांसी, नज़ला, जुकाम हो जाता है। तो सबसे पहला काम तो ये है कि आप हल्के गर्म पानी से गरारे कर लें। गरारे करने का ये काम होगा कि जो अंदर जमा हुआ है गले के अंदर वो बाहर निकल आएगा। इसके साथ ये होगा कि जो नाक की तरफ जाने वाली नालियां और ब्लॉक हो गई हैं वो भी खुल जाएंगी। इसके साथ ये होगा कि आपका नाक का बहने का अमल क्यों होता है कि जब कोई चीज़ रुकावट बढ़ रही हो या कोई नुकसान दे रही हो। ये हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस बंदे को अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि जब वो छींकता है या जब उसका जुकाम बहना शुरू हो जाता है। क्यों कि जो चीज़ अंदर जाएगी नाक के ज़रिए या मुंह के ज़रिए और बदन को मुवाफिक नहीं, तो उसका रेस्पॉन्स देता है बदन और कहता है ये मुझे अच्छी नहीं लग रही, ये मेरे लिए नुकसान दे। तो ऑटो सिस्टम कुदरती तौर पर एक निज़ाम है जो आपका इलाज, वो छींक, वो जुकाम, वो आपका इलाज हो जाता है। तीसरी बात यह है कि अपनी डाइट में ऑयल को कम इस्तेमाल रखें, घी इतना ज़्यादा ना हो, क्योंकि ठंडक के मौसम में घी का ज़्यादा जाना बदन के अंदर जाता है तो वो जम जाता है, वो नुकसानदेह होता है। चौथी बात यह है कि जो कुदरती ग़िज़ा अल्लाह ताला ने बनाई हुई है, फ्रूट्स हैं, आपकी सब्जियात हैं, आपके वो कार्बोहाइड्रेट्स जिनमें प्रोटीन भी हैं जैसे दालें हैं, ये इनका अगर आप इस्तेमाल करें मुरगन और मिसालों से बचकर, घी कम हो, मिसालें कम हो,
हल्का फुल्का नमक जायके के तौर पर हो, नेचुरल, तो वो ये आपकी कुव्वत मुदाफ़त बढ़ा सकते हैं। जी डॉक्टर साहब, ये भी बताइएगा कि जो लोग नज़ला ज़ुकाम बीमार और खांसी में मुब्तला हो जाते हैं, उन्हें क्या चीज़ें नहीं खानी चाहिए? जैसे कि आप सर्दी का मौसम है, कुछ लोग तो बड़े आइसक्रीम वगैरह के शौकीन होते हैं और इस तरह की ठंडी चीज़ों के। अब फ्लू भी लगा हुआ है, ठंडा पानी भी पीना है, तो उसके बारे में क्या कहेंगे? लाजिम है दिल के साथ रहे पासबान अक्ल, लेकिन कभी कभी इसे तन्हा भी छोड़ दे। ये जो आइसक्रीम खाना है, ये जो अगर आप एक आध खा लेते हैं दफ़ा, हफ्ते में एक दफ़ा, तो आपके बदन की कुव्वत मुदाफ़त इतनी हो चुकी है अब पाकिस्तान में कि हम इन चीज़ों के नुकसान से बच जाते हैं। लेकिन इनसे बचना ज़रूरी है। नेचुरल डाइट जो है वो इंसानी हयात के लिए ज़रूरी है, और जो ड्राई फ्रूट है उसमें काफ़ी कुव्वत मुदाफ़त है। लेकिन ड्राई फ्रूट का ये मतलब नहीं है कि आप किलो किलो ड्राई फ्रूट खा लें या 4-5 फ्रूटों को इकट्ठा रखे वो भी खाना है, वो भी नहीं। एक वक्त में मुनासिब एतदाल बड़ा ज़रूरी है, एतदाल बड़ी ज़रूरी है। खाने को अच्छी तरह गर्म करके खाएं। और अगर आप घर में बैठे हैं तो कहवा, शहद का कहवा एक आधा चमचा, इसका किसी भी इलायची का कहवा, किसी भी नेचुरल चीज़ का कहवा बना के पी लें। और जो डायबिटिक है वो उसमें कुछ मीठा ना डालें। तो अगर आधा कप आप डेली रूटीन बना लें तो नज़ला ज़ुकाम खांसी आप पर नहीं आ सकता। अगली बात यह है कि आराम बड़ा ज़रूरी है। अब इसको आप रेस्ट देंगे, रेस्ट का ये मतलब नहीं कि बिस्तर पर लेट जाए और नहीं, ज़ुकाम के साथ आप बाहर ना घूमें, आपकी छींकें बाहर ना जाएं, घर में इतना ना छींकें। हमारे यहाँ होता है तो छींक, अच्छा। दूसरा ये करते हैं कि हम जुकाम आया यूं करके फेंका, नहीं, ये गलत बात है। आप किसी कपड़े के साथ, ये आजकल टिश्यू पेपर बड़े अच्छे आए हुए, उनके साथ अच्छी तरह साफ करके उसको डस्टबिन में प्रॉपर डालें। बच्चों की तरबियत भी होगी, बुजुर्ग बीमार भी नहीं होंगे, आप भी सेहतमंद रहेंगे। और इसके साथ जरूरी ये होगा कि फैलाव नहीं होगा इसका। वायरस होता है ना इसमें, इस वायरस से बचने के लिए जरूरी है कि इस वायरस को जब आपके नाक से या मुंह से बाहर निकले बलगम की शक्ल में या खांसी या जुकाम की शक्ल में, वो डस्टबिन में डालें, फिर हाथ धो लें। तीसरी बात, खांसी नज़ला जुकाम जब होता है तो बदन में बड़ा दर्द होता है। तो अपने करीबी मुसन्नद मुआलिज के साथ जाएं, लेकिन अनड्यू दवाई ना खाएं। पहले दिन पैरासिटामोल, जी मुझे जुकाम होने वाला है, ये हो रहा है, ये हो जाएगा, ये गलत बात है। इससे आपकी कुव्वत मुदाफ़त कम होगी। खीरा, टमाटर, ये गोभी, चुकंदर और शलजम, ये बहुत अच्छी डाइट है, इनको खाना चाहिए। सेब को खाना चाहिए, केले खाने चाहिए। हर चीज जो अल्लाह ने नेमत पैदा की है इस मौसम में, वो इस मौसम की बीमारियों का इलाज है। हर मौसम का फल, हर मौसम की सब्जी, हर मौसम में जो अल्लाह ताला हमें दरख्तों पर, पौधों पर और बेल बूटों पर खाने के लिए चीज़ें मुहैया करता है, वो उसका इलाज भी है। खुराक के साथ साथ वही हमारा इलाज है। अल्लाह ताला ने कोई चीज़ बेकार पैदा नहीं की। लेकिन अगर खुदा न खासा ये लाहक हो जाए, आर्जी तौर पर इलनेस है, ये तिब्बी तौर पर आप हल्के से बीमार हैं, आप बीमार हुआ चाहते हैं लेकिन बीमारी आप पर लाहक नहीं है, अगर 2-3-4 दिन में आप ठीक नहीं हो तो फिर आप डॉक्टर के पास जाएं। वो शुरू में वायरस वगैरह पर कोई एंटीबायोटिक असर नहीं करता, तो खाम खा दवाइयों के लिए तजर्बागार ना बने। आप नेचुरल डाइट खाएं, नेचुरल खुराक, और कम खाएं। कम से मुराद ये नहीं है कि 6-6 रोटियां इकट्ठी खा लें, नहीं, 2 रोटियां खाएं, एक खाएं, जितनी भूख है थोड़ी सी रहती हो उसके साथ। नेचुरल डाइट को ऐड करें,
प्याज को ऐड करें, उसमें टमाटर को ऐड करें, उसमें सैलड्स को ऐड करें और अपने दोस्तों को भी तवाज़ो में शामिल करें ताकि उनकी आदत भी बने। अपने बच्चों को भी बताएं कि ये थोड़ा सा खा लें, फिर वो चीज़, क्योंकि बच्चों को तरगीब उस वक्त मिलेगी जब आप खुद वही चीज़ खा रहे हो। खुद तो आप खा रहे हो बहुत से ज़्यादा मुरगन चीज़ें और बच्चों के नहीं बेटे ये आपके लिए नुकसानदेह है। नुकसान सेहत के बारे में एहतियात बरतता हुआ पाकिस्तान कुदरती तौर पर खुद को परवरिश देने वाला इंसान हम पाकिस्तान में एक आम पाकिस्तानी को देख सकेंगे। तो बुखार वगैरह हो इसमें बाकी दवाई ले लें, कुछ भी हो जाए आप इसका इलाज सिगरेट ना समझें वो, क्योंकि ये ठंड के मौसम में ऑक्सीजन की कमी आ जाती है। शहद का चौथा हिस्सा चमचे का और कुछ भी नहीं है तो सादा एक गिलास गर्म पानी का, गर्मा गर्म ना हो और जुशानदा डॉक्टर साहब, हाँ जुशादा पी लें, कोई ऐसा मसला नहीं।